इन दिनों गले में खराश, बलगम, सर्दी जुकाम जैसी प्रॉब्लम तो आम हो गई है। आजकल यह प्रॉब्लम बदलते मौसम के कारण और प्रदूषण के कारण कॉमन हो गई है। सभी लोगों में गले में खराश की दिक्कत रहने लग गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इसी समस्या को दूर करने के लिए मैं आपके लिए एक साधारण सा घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ, जो बहुत ही कारगर साबित होता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक तड़का पैन और उसमें डालेंगे 8 से 10 काली मिर्च। इससे ज़्यादा काली मिर्च हमें नहीं लेनी है। और साथ में ही 5 लौंग भी डाल देंगे। यहाँ पर हमें फूल वाले लौंग का ही इस्तेमाल करना है, इस तरह के लौंग का इस्तेमाल नहीं करना है। इस बात का आप खास ध्यान रखें। और इसी के साथ आधा इंच इतना मैं दालचीनी का टुकड़ा भी डाल दूंगी। दालचीनी गले की खराश को, बलगम को निकालने में बहुत ही अच्छा काम करती है। इन सभी चीज़ों को हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है, जिससे इनमें हल्का सा सौंधापन आ जाएगा। जैसे ही इनमें से हल्की खुशबू आने लगेगी तो हम फ्लेम को बंद कर देंगे। दोस्तों, एक बात का खास ध्यान रहे कि जब भी आपको गले में खराश हो, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो तो आप गुनगुना पानी ही पिए। ठंडी वस्तुओं का बिल्कुल भी सेवन ना करें और तली गली चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खाएं। और ये देखिए दोस्तों, आधा से 1 मिनट के अंदर ही हमारी सभी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई है और इनमें से हल्की खुशबू भी आने लग गई है। तो हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इन्हें कूटने के लिए अलग निकालेंगे। हम फटाफट से इन्हें गरम गरम ही कूट लेंगे, जिससे इनका पाउडर बहुत ही आसानी से बन जाएगा। ये देखिए, इस तरह से हमें इसका पाउडर बना लेना है। ये एकदम से बारीक नहीं हो तो भी चलेगा। दोस्तों, सर्दी जुकाम, खांसी, गले की खराश के लिए मैं पहले भी 2 से 3 वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। इन सभी नुस्खों में से जो भी नुस्खा आपके ऊपर सूट करे उसका इस्तेमाल आप कीजिए। आप खुद देखेंगे कि 2 से 3 दिन में आपकी कितनी भी पुरानी खांसी क्यों न हो, सूखी खांसी हो चाहे कफ वाली खांसी हो, बहुत ही अच्छी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, मैंने ले लिया है फिर से एक तड़का पैन और उसमें डाल रही हूँ 1 बड़ा चम्मच देसी गुड़। और इसमें अब हम डालेंगे अदरक। अदरक को इस तरह से हमें घिस करके ले लेना है। अदरक का रस हमारे जमे हुए कफ को बाहर निकालने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। यहाँ पर हमें अदरक बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है, सिर्फ पौना चम्मच के करीब ही हमें अदरक को ग्रेट करके ले लेना है। इससे ज़्यादा अदरक बिल्कुल भी नहीं लीजिए। बहुत सारे वीडियो में बताया जाता है कि कप भर भर के अदरक का रस पीजिए, बहुत सारी काली मिर्च, लौंग, हल्दी वगैरह लीजिए, लेकिन आपको इतनी सारी चीज़ें लेने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आयुर्वेद का एक नियम है कि आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करिए, एक सीमित मात्रा में करिए, तभी उसका अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। गुड़ और अदरक को मैंने गैस को ऑन करके फिर से रख दिया है, जिससे अदरक अच्छी तरह से गुड़ में पक जाएगी और गुड़ पूरी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा और इसमें ऊपर बबल्स दिखने लग जाएंगे। उस स्टेज पे हमें गैस को बंद कर देना है। और ये देखिए, आधा से 1 मिनट में ही मेरा गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है और बहुत सारे बबल्स भी बनने लग गए हैं। तो अब मैं फ्लेम को बंद कर दूंगी और हमने जो अभी पाउडर बनाकर रखा था उसे डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। दोस्तों, इस रेमेडी का हमें गरम गरम ही इस्तेमाल करना है, ठंडा होने के बाद इसे यूज़ नहीं करना है। जब भी आप इस रेमेडी को लेने वाले हो उसी टाइम पर इसे बनाइए और इस्तेमाल करिए। बनाकर रखने के बाद इसे यूज़ नहीं करना है। अब बारी आती है कि इस रेमेडी को लेना कैसे है। तो इस रेमेडी को आपको रात को सोते टाइम लेना है। आपका रात का खाना हो जाए और आप सोने वाले हो, तभी इस रेमेडी को बनाकर लीजिए। और इस रेमेडी को लेने के बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। यदि आप छोटे बच्चों को ऐसे दे रहे हैं तो आधा चम्मच से भी कम इस रेमेडी को उन्हें दीजिए। और बड़े लोगों को दे रहे हैं तो 1 चम्मच भर के ले लेना है और सीधा खाते ही सो जाना है। उसके बाद पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। और इस रेमेडी का इस्तेमाल आपको सिर्फ 3 दिनों तक करना है। और साथ में ही देसी घी की गले के ऊपर हल्की हल्की मसाज भी करनी है। सिर्फ और सिर्फ 3 दिनों के इस्तेमाल से ही
आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, सूखी खांसी हो या बलगम वाली, कहाँ गायब हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। तो दोस्तों इस रेमेडी को एक बार आप यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना।